ये देखो भाई घिसाई हो रही है प्लूटो की। भाई वो उधर ऊपर से भौंक रहा है छत के ऊपर से, वो देखो। लो लो खाओ, खा ले यार प्लूटो। चलो इधर अंदर नहीं जाना, अंदर आ जाओ। वापिस आओ, वापिस अंदर आओ। क्या हुआ, कैसी है? बाय प्लूटोस। बाहर जा रहा है भाई घूमने के लिए, भ्रमण पर।